الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله تعالى کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ ایسی کتاب ہے جو ہم کو وہ ساری باتیں بتاتی ہے جس پر منہج سلف قائم تھا سلف کا طریقہ تھا تاکہ ہم ان باتوں کو سمجھیں اور عمل کریں اور خامخواہ ایسے دعوے داروں سے بچیں جو اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں لیکن ان کا منہج یکسر بالکل ہٹا ہوا ہوتا ہے منہج سلف سے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے ہمیں بچائے اور توفیق دے کہ سلفیت کی صحیح روح کو ہم جان سکیں اور اس کے مطابق عمل کر سکیں آمین کل کے درس میں ہم نے ایک بات پڑھی تھی لَيْسَ مِن مَنْهَجِ السَّلَفِ إِنْكَارُ الْمُنْكَرِ إِذَا تَرَتَّبْ عَلَى ذَلِكَ حُصُولُ فَسَادٍ أَكْبَرَ مِنَ الْمُنْكَرِ منکر کو روکنا برائی کو مٹانا یہ ہماری ذمہ داری ہے اللہ تعالیٰ نے کہا کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر لوگوں کو نیکی کا حکم دیں برائی سے روکیں یہ واجب ہے اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں پر جن کو اس کی توفیق دی ہے جو یہ کر سکتے ہیں ان کے لیے یہ چیز واجب ہے کیسے کہا کہ اگر آپ کو دل میں برا جانے کم از کم اگر برائی ہو رہی ہے تو دل میں برائی جانے کہ یہ برائی ہو رہی ہے یا کم از کم آج جمعرات ہے تو میں نے راستے میں دیکھا کہ وہاں ماؤنٹ روڈ درگاہ میں کافی بھیڑ ہے زائرین لگے ہوئے ہیں کام میں اور ان وہ شرک کے اڈے آباد ہیں ایسے جگہوں پر اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ان لوگوں کو اس شرک سے ہم منع کریں اگر ہو سکے تو زبان سے اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو کم از کم آدمی یعنی ہاتھ سے آدمی روکے اگر یہ نہ ہو سکے تو کم از کم آدمی دل سے برا جانے کے کام غلط ہے تو برائی کو روکنا یہ واجب ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ کر سکتے ہیں لیکن اگر کوئی برائی کو روکنے سے اس سے بڑھ کر برائی جنم لیتی ہے جسے کل ہم نے سنا تو آپ وہاں برائی کو کیا نہیں کریں چھیڑے نہیں چھیڑے نہیں خاموش رہ جائیں اس لیے کہ اس سے بڑھ کر نقصان ہونے والا ہے تو مجھے یاد پڑتا ہے کئی جگہ ایسا ہوا ہے کئی جگہ صرف دو تین الفاظ سے توحید کے جو درست ہیں وہ بند ہو گئے ایسی مسجدوں میں ایسے حلقوں میں جو توحید جانتے نہیں تھے توحید کی درست چل رہے تھے لیکن نئے کچھ لوگ آئے ایک دو الفاظ انہوں نے کہہ دیے لوگ بھپر گئے اور ہمیشہ کے واسطے درس کیا ہو گیا بند ہو گیا تو اسی لیے علماء کو جو بھی لفظ وہ زبان سے نکالتے ہیں سوچ کر تول کر پہلے تولو پھر بولو کیا کرنا ہے پہلے تولو پھر بولو تو تولنے تک کا تو ٹائم چاہیے نا تولنے تک کا ٹائم چاہیے ہم لوگ بولنے میں بہت ٹہل کرتے ہیں تو تاکہ لوگ سمجھیں کہ ہم بہت بکو ہیں
बहुत बकवास करते हैं लोगों से टाइटल लेने के लिए, हम लोग जल्दबाजी करते हैं। मुझे भी हर फन में हूं मैं एकता, क्या मुझको नहीं आता, हर जगह यही हमारा उसूल होता है। तो कल के दर्स में हमने सुना कि अगर आप समझ सकते हैं कि बड़ी बुराई जन्म लेने वाली है, तो बेहतर है कि आप अपने आप को वहां से रोक लें और इस बात की कोशिश न करें कि वहां राय दें या उस बुराई को मिटाने की तरफ ये करें। आज के इस दर्स में हमारे साथ बहुत ही अहम बात है, इसलिए कि इस बात को लेकर हमारे ही हलके के कुछ उलमा हैं जो हमेशा आगे आगे रहते हैं, इसके खिलाफ निकलो, उसके खिलाफ निकलो, स्ट्राइक करो, मुजाहरात करो, एहतजाज करो। तो कहा कि अगर नहीं करते हैं तो बोलते हैं कि आप लोग बुजदिल हैं, सड़क पर नहीं निकलते तो क्या बोलते हैं, बुजदिल हैं। तो सड़क पर निकलना, मुजाहरात करना, एहतजाज करना, इसके भयानक अंजाम भी हो सकते हैं। और कौन इसका निशाना बनते हैं, कुछ नौजवान हैं एकदम जोश में आ जाते हैं, नारा लगाकर सड़क पर निकल जाते हैं और गोली चलती है तो पहले वही जाम शहादत नोश करते हैं। तो आदमी को गौर करना चाहिए कि कहाँ मुमकिन है कहाँ नहीं मुमकिन है। मक्के की वो ज़िंदगी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाल हबशी को देखते थे, सुमैया को देखा, अम्मार को देखा, पूरे ख़ानदान को देखा, ये नहीं कहा कि चलो ऐसा करो इनके खिलाफ कोई प्लानिंग करो, कोई साजिश करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सब्रन या आल यासिर फइन्न मौइदकुमुल जन्ना, सब्र करो या आल यासिर, तुम्हारी मौइद, तुम्हारा क्या है ठिकाना, जन्नत है। तो जहां तक हो सके आप सब्र करें, लेकिन सड़कों पर निकलने और निकालने की पॉलिसी हमारी नहीं है, सलफ की ये नहीं है। ये देखिए, लैस मिन मनहज सलफ, सलफ का यह तरीका नहीं है, तहीजुन्नास अलल हुक्काम, पब्लिक को वरगलाएं हुक्काम के खिलाफ। हुक्काम कहते हैं रूलर्स, रूलर्स के अगेंस्ट में पब्लिक को क्या करें, ये करें, अरे आप लोग मर्द हैं, आप लोगों में जोश नहीं, क्या करेगी पब्लिक, अच्छा शेख साहब सही बोलते हैं। अब शेख साहब साथ रहते नहीं रहते वो बात का किस्सा, तुम्हें जब निकलेंगे सड़क पर शेख साहब पहले रहते हैं नहीं रहते हैं क्या है वो बात का किस्सा। लेकिन शेख साहब ने वरगला दिया, कितने सऊदी खुतबा भी थे जिन्होंने पहले वरगलाया शामियों को, दूसरे मामलात में शामी नौजवान निकले। आज क्या हुआ, वहाँ की हालत कितनी अबतर है, शामी बच्चे मुफलिस हैं, जाहिल हैं, और बेचारे माँ बाप से महरूम हैं, कोई बाप से महरूम है तो कोई माँ से महरूम है। तो जगह जगह जो भी रूलर के खिलाफ उकसाते हैं, ये करते हैं, शुरू में तो लगता है बहुत अच्छा काम है, लेकिन उसके जो नताइज होते हैं, रिजल्ट्स बहुत ही अंदोहनाक होते हैं, बहुत ही ये होते हैं। वतहरीदुहुम अलल खुरूज, पब्लिक को उकसाकर उनको क्या करना, पब्लिक को उकसाकर उनको उनके खिलाफ निकलने को कहना। अबिल मुजाहरात, मुजाहरात कहते हैं, मुजाहरात कहते हैं स्ट्राइक या एहतजाज, या तमिल में हम क्या बोलेंगे, पोराटम, आराटम, क्या बोलते हैं, अरपाटम, आरपाटम। तो कहा कि सारी चीजें हैं जो हमारे पास नहीं है। अविसौरात, अविसौरात या इनकलाबात, या इनकलाब। अबिल इंतकाद अल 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 अली, अबिल इंतकाद अल अलानी, या ओपनली आप किसी पर नख्त करें, नख्त कर सकते हैं किसी के खिलाफ, कोई रूलर है वो गलत करता है तो आप कर सकते हैं, लेकिन ओपनली नहीं कर सकते, सीक्रेट में क्या करेंगे उसे, भाई लोग तुम्हारी इसमें गलत हो रहा है, इसे आप क्या करें सही कर लें। वली उज़राइहिम औ उम्मालिहिम, या उसके मिनिस्टर्स या काम करने वाले, किसी के खिलाफ आप क्या अपनी क्या नहीं कर सकते। अच्छा ये तो इस्लामी ममलकत की बात है, लेकिन एक जगह जहां आप माइनॉरिटी में हैं वहां आप खुलकर क्या नहीं कर सकते हैं किसी के, सिवाय सब्र करने के हमारे पास कोई और चारा नहीं है। तो इस सिलसिले में कुरान का हुक्म क्या है, सूरह अन्निसा आया नंबर 59, शुएब,
या अय्युहा लदीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ अर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह की बात मानो और रसूल की बात मानो, और व उलिल अम्र मिनकुम, और जो तुम्हारे बड़े हैं उनकी बात मानो। फइन तनाज़अतुम फी शै, अगर किसी मामले को लेकर तुम्हारे बीच में झगड़ा हो जाए, फरदूहु इलल्लाहि वर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ वो मामले को क्या करो, लौटा दो। अगर तुम अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हो, ज़ालिका खैरुम व अहसनु तअवीला, ये बहुत ही अच्छी बात है। देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को उन्होंने बताया, समीअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, हदीस है अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु की, मन खला यदम मिन ताअतिन लकियल्लाहु यौम अल-क़ियामा, अगर कोई अपने रूलर की इताअत से हाथ को निकाल लेता है, जहाँ इस्लामी मुमलकत है वहाँ का एक रूलर होगा, तो क्या होगा, वो उसकी मौत जाहिलियत की मौत होगी। अगर कोई अपने बड़े की बात नहीं मानता है, तो अगर हमारे बहुत सारे हैं उमरा हैं, अब हमारे अमीर साहब भी ऐलान डालते हैं, कौन आते हैं मीटिंग में, कोई भी नहीं आता, तो वो एक अमीर है, हमने सारों लोगों ने उसे मुंतखब किया है, हाँ ये तो उसकी इताअत होनी चाहिए ना, उसकी इताअत होनी चाहिए। जैसे दूसरी नेकियां हैं ये भी एक नेकी है, और जैसे दूसरी नाफरमानियाँ हैं ये भी एक नाफरमानी, ठीक है। मन करी हमिन अमीर ही शै अन, अब मुसीबत कहाँ आती है, हमारे अमीर बराबर नहीं, इतना बोलते हैं, तो अगर अमीर में कोई फॉल्ट है, कोई ऐसी चीज़ है जिसे आप अग्री नहीं है, आप नापसंद करते हैं, फल यस्बिर अलैह, तो आप क्या करो, सब्र करो, नहीं मैं और एक अमीर चुनता हूँ, मैं अमीर के खिलाफ आवाज़ उठाता हूँ, मैं अमीर के खिलाफ बैनर डालता हूँ, पोस्टर लगाता हूँ, जैसे अब वहाँ हुआ है परमपुर की वो मस्जिद, कब्रिस्तान की मस्जिद, नहीं लास्ट दो हफ्ते तक पूरे पोस्टर लगते रहे, कौन सी वो ब्रह्मपुर में कब्रिस्तान है ना, फ्लाईओवर के पास अंदर गए, हाँ तो ऐसे होता है। तो यहाँ कहा कि मन कर यहाँ मिन अमीर ही शैन, अगर आपका कोई ऐसा आदमी है जिसको आपने अपना अमीर बना लिया है, हो सकता है आपको उनसे किसी तरह का कोई इख्तिलाफ हो, तो आप क्या करें, सब्र करें। हम लोग सबर करके चलते हैं, दूसरा कोई रास्ता हमको नहीं है। अच्छा, فَإِنَّهُ لَيْسَ أَحَدٌ مِّنَ النَّاسِ خَرَجَ مِنَ السُّلْطَانِ شِبْرًا فَمَاتَ عَلَيْهِ إِلَّا مَاتَ مِيتَةً جَاهِلِيَّةً, अगर अपना जो अमीर है उससे हटकर एक बालिश भी अगर वो आउट ऑफ उसके ऑर्डर जाता है, तो जाहिलियत की मौत मरेगा। तो इसलिए अमीर कैसा भी हो, क्या करें, एडजस्ट करके जाए, कोई दूसरा रास्ता नहीं है, तो उसे हम ये करें, नहीं आप ऐसे हैं वैसे हैं वैसे हैं, सिवाय इख्तलाफ के, फितने के, नेकियों की बर्बादी के यहाँ कुछ नहीं। वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है, ये भी सही हदीस है, सही मुस्लिम की हदीस है, मन खरज मिन अत्ता व फारकल जमा, जो शख्स इताअत से निकल जाए, ये अमीर की बात ना माने, इताअत से निकल जाए, जमात को छोड़ दे, जैसे लगा भाई मैं आताश नहीं, भाई तुम लोग क्या तो भी कर लो, तो ये क्या है, फारकल जमा, जमात से क्या हो गया है, अलग हो गया। शैतान बहुत जल्दी से क्या करेगा, अपने पंजे में फांस लेगा। वफारकल जमा, इसके बारे में कहते हैं फमा तमी ततन जाहिलिया, वो भी क्या है, जाहिलियत की मौत मरेगा। और इसी तरह कहते हैं, और एक हदीस इन्होंने जिक्र किया, कान अन्नास हुज़ैफ़ा बिन यमान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हुज़ैफ़ा बिन यमान हैं। ये सहाबी के बारे में एक अच्छा मशहूर वाक़या है, किसी के इसमें है, सुहेल कुमार, सुहेल, तो आप, अच्छा आप मत बोलें, तो आप तीनों में से किसी को याद है, ये हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में एक ऐसा वाकया है जो भुलाया नहीं जाएगा, तो आप तीन, आप लोगों में से किसी को याद है, हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाहु अन, जो उहद की जंग में बाप बेटा दोनों साथ थे, लेकिन ऐसी कुछ अफरा तफरी मची कि खुद मुसलमानों ने इनके अब्बा यमान को कत्ल कर दिया,
और ये हुदैफा बोल रहे थे कि ये मेरे अब्बा हैं, ये मेरे अब्बा हैं, लेकिन सहाबा ने खुद क्या किया, यमान को कत्ल कर दिया। तो हुदैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु ने कातिलों को माफ़ कर दिया चूँकि गलती से हुआ था। और हुदैफा बिन यमान रदी अल्लाह साहिबु सिर्र रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितनी भेद की बातें थीं सारी की सारी किसे पता थी, हुदैफा बिन यमान रदी अल्लाह तआला अन्हु को पता थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताते थे। तो यहाँ कहते हैं कान अन्नास यसअलून रसूल अल्लाह अनिल खैर, लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भलाई के बारे में पूछते थे, ये नेकी कैसा, वो नेकी कैसा। कुन्तु असअलुहु अनिश्शर, मैं बुराई के बारे में पूछता था कि गलत क्या क्या है, मखाफतन, इस डर से कि मैं उस बुराई में न लग जाऊं, कोई बुराई मुझे न पहुंच जाए। तो दोनों चीज़ें हैं, आपको अंधेरा भी मालूम होना चाहिए और उजाला भी मालूम होना चाहिए। फ़क़ुल्तु या रसूल अल्लाह इन्ना कुन्ना फ़ी जाहिलिया, तो वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम ज़रा उसके नीचे बैठे, ठंडी हवा लग जाए आप मसल। तो वो कहते हैं क्या कहते हैं, देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं हुदैफा बिन यमान रदी अल्लाहु अन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कुन्ना फी जाहिलिया, इस्लाम लाने से पहले हम जाहिलियत में थे। जाहिलियत में क्या क्या करते थे, बेटियों को कत्ल कर देते थे, जिंदा दरगोर कर देते थे, सूद खा लेते थे, वड्डी खाते थे, मामूली बातों पर लड़ाई जंग हमारे बीच हो जाती थी। तो कहते हैं फजाअना अल्लाहु बिहादल खैर, उसके बाद अल्लाह ताला ने जाहिलियत के बाद हमारे पास खैर लाया। क्या लाया, खैर लाया, हम सब खैर में आगे आगे। तो उसके बाद वो कहते हैं इस खैर के बाद फिर शर है क्या, क्या बोले उन्होंने, इस खैर के बाद पहले शर था, बुराई थी, जाहिलियत का जिंदगी थी, उसके बाद फिर खैर इस्लाम की शक्ल में मिला, अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम दौलत अता फरमाई, फिर इसके बाद फिर बुराई है क्या, फिर बुराई, फिर आजमाए जाएंगे क्या। قال نعم, अल्लाह के नबी से फरमाया ना, क्या कहा, बिल्कुल। फिर एक वैसे ही हुआ, बहुत सारे फितने हुए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के इंतकाल के बाद, मदीना, मदीना जैसा शहर उसको हलाल कर दिया गया, जिसके घर में चाहो चोरी करो, किसी की खून बहा जाओ, ऐसे भी हुआ। तो कहा قال نعم وفيه دخن, लेकिन उसमें दखन, एक लफ्ज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि सहाबी के समझ में नहीं आया, उन्होंने पूछा قوم يستنون بغير سنتي, कहा कि कुछ लोग आएंगे ऐसी सुन्नतों को बोलेंगे जो मेरी सुन्नत नहीं है। कितने लोग, अभी मुहर्रम आ रहा है, आते ही पहले, अभी मुहर्रम शुरू नहीं हुआ था, शुरू नहीं हुआ था, तो कल एक साहब ने मैसेज लिख के भेजा था, नहीं क्या मैसेज था उनका, अल्लाह सलामत रखे उनको। तो एक मैसेज मुहर्रम के आने से पहले एक मैसेज सर्कुलेट हुआ, उस मैसेज में क्या था, जो शख्स हर मुश्किल और हर ज़रूरत का इलाज करते, और कहते हैं ख़ास तजुर्बा क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को 12,000 मरतबा इस तरह पढ़े कि हर 1,000 पूरा करने के बाद दरूद शरीफ कम से कम एक मरतबा पढ़े, फिर उसके बाद बिस्मिल्लाह की हरूफ, अच्छा उसके बाद जो शख्स बिस्मिल्लाह को 600 मरतबा लिखकर अपने पास रखे मुहर्रम के दिन। ये कहते हैं आजकल ये कहा जा रहा है कि मुहर्रम की पहली तारीख को, आज ही ना पहली तारीख, 113 मरतबा बिस्मिल्लाह लिखकर घर पर रखने से हर आफत और बला से महफूज रहते हैं। कितनी मरतबा लिखना, 113 मरतबा, 113। इसकी हकीकत क्या है, इसके बारे में मौलाना शफी उस्मानी साहब ने जवाहिरुल फिक्ह में लिखा है, ये कालिम साहब है उन्होंने लिखा है,
उसका जवाब वो देते हैं, मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी उस्मानी साहब रहमहुल्लाह जवाहिरुल फ़िक़्ह में लिखते हैं, जो शख्स मुहर्रम की पहली तारीख को 113 मरतबा पूरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कागज़ पर लिखकर अपने पास रखेगा, हर आफत और बला से महफूज रहेगा। कितनी मरतबा? एक कागज़ पर लिख के जेब में पढ़ने के जरूरत। ये बुजुर्गों के तजुर्बात में से, सुन्नत या लाजिम समझे बगैर इस पर अमल करने में कोई हर्ज नहीं है। वल्लाहु आलम। कैसे अमल करेंगे? किसी भी चीज़ को आप इबादत समझकर अमल करते हैं, अल इबादत तो तौकीफी या इबादत ऐसे हैं कि आप बगैर दलील के नहीं कर सकते हैं, कोई दलील चाहिए। आप किसी हदीस का हवाला देते या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमुदात का हवाला देते तो हम मान लेते। तो इबादत के तौर पर अगर आप करते हैं तो बगैर हवाले के नहीं करना चाहिए। 113 मरतबा, ये क्या आदत है? तो बहरहाल, तो यहाँ ये बात बताते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि वो सहाबा, वो कहते हैं कि कुछ लोग ऐसे आएंगे, ऐसी सुन्नतों को कहेंगे जो मेरी सुन्नत नहीं है, वयहदून बगैर हदी, और ऐसी हिदायत, ऐसी रहनुमाई करेंगे जो मेरी हिदायत नहीं है। उसमें से कुछ चीज़ों को आप जानेंगे, कुछ चीज़ें आपके लिए नहीं होंगी। आज जो भी लोग करते हैं, ये चीज़ आपके लिए नहीं चुना, नहीं आपको पहले से मालूम था, मेरे लिए तो नहीं है, मैं नहीं जानता था कि 113 मरतबा बिस्मिल्लाह लिखना क्या है, और से लोग करते हैं, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं है। ठीक है, तो फहल ज़ालिकल खैर मिन शर, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाम दुआतुन अला अबवाब जहन्नम, लोगों को इस तरह गुमराह करने वाले ये लोग कौन हैं? ये लोग जहन्नम के तरफ बुलाने वाले हैं। ये लोग क्या करेंगे? जो भी इनकी आवाज़ सुनेगा, इनकी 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 तरफ जाएगा, ये लोग इसे अपने साथ जहन्नम में ले जाएंगे। तो मैं हमेशा अपने लोगों से कहता हूँ, आप उठो बैठो तौहीद परस्तों के साथ, एक बिदाती की खिदमत करके आपको क्या मिलेगा? एक बिदाती अगर हज पर जाकर भी आता है, वो बिदाती है, वो जैसे यहाँ से गया वैसे आया, वो क्या भी अल्लाह का वली बन के नहीं आया। अब आप ऐसा करें कि एक कड़वा सा टैबलेट जेब में डाल लें, हज को जाकर आए, वो टैबलेट मीठा हो जाएगा, जैसे वो कड़वा पहले से था। हाँ, लाए कि अगर आदमी जाए वहाँ जाकर तौबा कर ले कि अल्लाह तूने मेरे घर की, तेरे घर की ज्यारत की तौफीक दी है, या अल्लाह मैं शिरक से और ये खबासतों से मैं तौबा करता हूँ, मुवाहिद बनकर आ जाए, तो हम उसके जो भी खिदमत करेंगे अल्लाह ताला क्या करेगा? हमको सवाब देगा, सवाब देगा। वैसे एक बिदाती की खिदमत में हम लगें और उसे, हाँ ये कि उसे राह रास पर आने के लिए, तौहीद परस बनाने के लिए, उसकी बिदात से उसे छुटकारा देने के लिए मेहनत करें, बात अलग है। देखिए वो कहते हैं, या रसूल अल्लाह फमा तरा इन अदरकनी ज़ालिक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ऐसा ज़माना आ जाए जिसमें लोग सुन्नत से हट जाएं, एक तरफ बिदती हों दूसरी तरफ मुवाहिद हों तौहीद परस्त हों, मैं क्या करूँ? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, तलजम जमात अल मुस्लिमीन, मुसलमानों की जो जमात है उससे चिमट जाओ। तो अब एक लोगों ने जमातुल मुस्लिमीन जमात बना डाले, बोले देखो हदीस में है, अब ऐसे टाइम पर तुम्हें आगो हमारी जमात में जम जाना। सुन उस हस्ती ये नाम से क्या किए वो लोग, एक जमातुल मुस्लिमीन बोल के एक जमात ही बना दी। तो इतने फिरकों में एक अलग फिरका उन्होंने और एक फिरका बना दिया, जमातुल मुस्लिमीन, अल मुस्लिमीन, अल मुवाहिदीन, ऐसे मुसलमान जो तौहीद परस्त हो, जो तौहीद परस्त हों। ये ज़रूरी नहीं कि वो मेजॉरिटी में हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अकेले थे, इन इब्राहिम काना उम्मा, अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को क्या कहा? उम्मत कहा, अकेले। ये ज़रूरी नहीं कि आप मेजॉरिटी में हो। कभी शैतान धोखे में डाल, उन्हें इतने लोग ही, इतने मस्जिदा उनके ही, हमें रत्ती हैं, उन्हों छक पो रहेंगे। ला युअरफुल हक बी कसरतिर रिजाल,
हक लोग ज्यादा हैं उससे पहचाना नहीं जाता, हक इससे नहीं पहचाना जाता, उनो करते इस वास्ते वो हक है। ला युअरफुल हक बिर्रिजाल युअरफुर रिजाल बिल हक, हक जाना जाता है, आदमी जाना जाता है इसलिए कि वो हक पर अमल करता है, इसलिए वो सच्चा है। हक देखकर हम आदमी को फैसला करते हैं, आदमी को देखकर हक का फैसला नहीं करते। अगर अकरम साहब अगर हक के मुताबिक अमल करते हैं तो अच्छे आदमी हैं, अकरम साहब अमल करते हैं इसलिए वो हक है, ये गलत है, ये गलत है, ऐसा नहीं बोलेंगे। तो कोई बड़ा आदमी अगर गलत करता है, अब वो बोले अरे वो जरदा पान वो साहब खाते हैं, वो बड़े शेख तो जरदा पान उन्होंने खाते हैं, उसके से वो क्या रंगा हलाल रंगा, उन्होंने हुक्का पीते हैं, उन्होंने इतने बड़े आदमी को उन्होंने हुक्का पीते हैं वो क्या रंगा हलाल। नहीं किसी कोई बड़ा आदमी सब करता है, हमें नहीं कहेंगे कि वो सही है, ऐसे हम लोग किसी आदमी से नहीं कह सकते। ठीक है, फलसम जमात अल मुस्लिमीन व इमाम हूँ फकुल, तो सहाबी ने कहा फइल्लम तकुन लहुम जमाह वला इमाम, अल्लाह के रसूल अगर तौहीद परस्तों की जमात ना हो, उनका कोई इमाम ना हो, मैं क्या करूँ। قال فاعتزل تلك الفرق, ये जितने फ़िरक़े हैं सबसे क्या हो जाओ तुम्हें हट जाओ, फ़िरकों से हट जाओ, जंप नहीं करो, दो दिन ये टी में बाद में जेड में बाद में बी में, बंदर कूद सर का कूदते ये पाटक से वो पाटक वो पाट से ये पाट, क्या रे बा कल तक ये जरेलवा के साथ था, कल तक बोलता था वो शेख अच्छा बोलते हैं, चार दिन के बाद बोलता वो शेख नहीं ये शेख अच्छा बोलते हैं कहता, हाँ बंदर कूदता नहीं वैसा, ये नहीं। आपको अल्लाह ताला ने अकल दी है, आपको अल्लाह ताला ने समझ बूझ दी है, आप उसके मुताबिक फैसला करें। देखिए قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو ان تعض على اصل شجره حتى يدركك الموت وانت على ذلك, क्या कहा अगर तुम किसी दरख्त की जड़ मजबूती के साथ दांतों से चिमट कर बैठ जाओ और उसी हालत में मौत आ जाए तो काफी है, लेकिन गलत लोगों के साथ गलत जमातों के साथ मत जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह आज तौहीद परस्त लोग हैं, जगह जगह मुवाहिदीन हैं और तौहीद परस्त उलमा हैं, आप उनके साथ बैठें। तो आलिम कैसे, हमने बताया कि आलिम कौन है, तो हमने कहा कि जो वो बोलते हैं उसका असर पहले उनकी ज़िंदगी में देखें, आप उनको सुन्नत के मुताबिक देखें, उनकी गुफ्तार किरदार लिबास मोहरा चेहरा उनका सलूक, वो जो दर्स देते नहीं वो दर्स उनके मजहर में दिखना, ऐसे नहीं कि जबान से जन्नत की तरफ बुलाएं अपने अमल से जहन्नम की तरफ बुलाएं, ऐसा नहीं रहना। मैं जबान से आपको कहूँ ईसा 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 फिर मैं बिल्कुल उसके खिलाफ मेरी ज़िंदगी हो तो फिर ये चीज़ गलत है जो अल्लाह ताला पसंद नहीं करता है। देखिए ला तसुब्बु उमराअकुम, अपने अमीरों को गाली मत दो, उनके साथ धोखा ना करो, उनके साथ बुग़्ज़ ना रखो। तो ऐसे बहुत सारी बातें हैं, तो जैसे हदीसों में बताया गया ला वलिहादा शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह क्या कहते हैं, देखिए वलिहादा कान अल मशहूर मिन मज़हब अहलिस सुन्नह वल जमा का ये अकीदा है ला यरौन अल खुरूज अलल अइम्मा, वो लोग अपने जो भी इमाम हैं उनके खिलाफ वो खुरूज नहीं करते थे। यहाँ पहुँच कर लोग क्या बोलते हैं, वो इस्लामी इमाम अब हमें जो एहतजाजा करते हैं इस मुल्क में एहतजाज करते हैं, बोला इसकी भी इजाज़त नहीं है। मक्के में कौन सा इस्लामी इमाम था जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इब्तदाई ज़माना था। देखा उसके बाद बहुत सारी बातें उन्होंने कही, जैसे कहते हैं बहुत सारी बातों को इन्होंने नकल किया है उलमा की। वाअज़ इब्नुल जौज़ी फ़ी सनत 74 व 500 बिहुज़ूर अल खलीफ़ा अल मुस्तज़ी बिअम्रिल्लाह कुन लिल्लाह सुबहानह कमा कान लक मा ग़िनाहु अन्क, यानी पहले के जो उलमा थे वो लोग जो खुलफा थे जो रूलर्स थे उनके सामने
वो लोग नसीहतें करते थे, बहुत सारे नसीहतों की या इन्होंने नकल किया है, लेकिन आखिर में वो कहते हैं या शबाब अल इस्लाम, या शबाब अल इस्लाम बोले तो आए मेरे मुस्लिम नौजवानों, आप ही से बोलते हैं, आप ही को खिताब करके बोलते हैं, अलैकुम बिसुन्नति नबीकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीक़े पर चलो, वल्ज़िमू अल उलमा, क्या करो, उलमा से चिमट जाओ, उलमा से लगे रहो, उलमा से जुड़े रहो, ऐसे उलमा जो आपके साथ जन्नत तक जाएंगे, ये जन्नत में जाएंगे, वल्ज़िमू अल उलमा फहुम वरसतुल अंबिया, इसलिए कि अंबिया को आपने नहीं देखा है लेकिन ये उलमा अंबिया के वारिस हैं, इनके साथ जमे रहो, वकूनु सबबन लिनसरत हादा दीन, और दीन की बुलंदी तरक्की का सबब बनो, दीन को ढाने का नहीं, दीन की तरक्की का, कैसे कैसे दीन को हम तरक्की देंगे, बिल किताबी व सुन्ना, कुरान और सुन्नत पर अमल करके, कैसे अमल करेंगे, कुरान और सुन्नत तो सबके पास है, आप दरगाह वाले के पास जाएं वो भी इतने कुरान रखो रखा, हाँ किसी खबर परस के पास जाएं उसके पास भी है, नहीं, कुरान और सुन्नत को समझेंगे और अमल करेंगे, आला मन हजी सलफन सालेह, वैसे जैसे सलफ सालेह ने समझा है, सलफ सालेह ने जैसे समझा है सलफ ने, वैसे हम समझेंगे हदीस को, वैसे ही समझेंगे जैसे उन्होंने समझा, तब जाकर हम दीन को तरक्की दे सकेंगे, नहीं मेरे मंडे में अकल है मेरे हिसाब से समझूंगा तो मामला मुश्किल है, सलफ ने जैसे समझा वैसे समझना है। बहरहाल सारी बात का खुलासा हमारी समझ में आ गया है, वो ये है, क्या है कि किसी भी हालत में आप कोई एहतजाज कोई ये नहीं कर सकते हैं, नहीं किसी के खिलाफ स्ट्राइक करना, किसी के खिलाफ सड़कों पे निकलना, ये मनहज सलफ सालेहीन का नहीं है, भले फतवा देने वाला कैसे भी देता हो। और मैंने शेख फौजान हाफिज़हुल्लाह का भी मैंने पढ़ा है, उनका भी यही फतवा है, एक आध लोग कहते हैं तो वो मानने के हम मुकल्लफ नहीं, बोलता भाई निकलना है आपको निकलिए, हम तो सलफ मनहज पर हैं, हम निकलने को तैयार नहीं हैं, ना तो नौजवानों को जोश दिलाएंगे, ना तो नौजवानों को गुमराह करेंगे कि चलिए आप निकलिए, ऐसा इसकी इजाज़त हमें नहीं है। बरकत, हमारे पास एक और चीज़ भी है, अंजाम से लापरवाही, एक लंबी गुफ्तगू है, हमारा शॉर्ट टाइम में नहीं चलेगा इंशाल्लाह, इसको हम अगले दर्स में लेते हैं, अंजाम से लापरवाही क्या मतलब, सुभान अल्लाह यू आर करेक्ट, बिल्कुल बोले क्या होता कि देख लेंगे, ऐसे ना बोलते हैं हमारी जबान में, तो ये सलफ का तरीक़ा नहीं, सलफ का तरीक़ा क्या है, कोई भी स्टेप उठाने से पहले पहले तोलो बाद में बोलो, तो ये लोग पहले क्या करते हैं, सोचते हैं अगर ये हम करेंगे तो इसका रिएक्शन क्या होगा, दूर रस निगाहें, बुस्तिली हुस्ने वन अलग है, यानी गलत सोचना अलग है, हम लोग कोई भी काम करने से पहले हम उसके सारे आवाकिब पर नज़र करेंगे, ये काम अगर हमें करे तो इसका क्या नतीजा निकलेगा, उसका रिएक्शन क्या आएगा, इसलिए कि हर एक्शन का क्या होता है, रिएक्शन होता है, तो आप कोई भी काम करने से पहले आवाकिब पर नज़र रखेंगे, तो यही कहते हैं अंजाम से लापरवाही, लैसा बिमनहज सलफ तर्क नज़र इला मआलातिल उमूर, मामलात के जो अंजाम होता है उस पर नज़र रखे बगैर अंधाधुंध कूद जाना, क्या होता कि देख लेंगे, उन्हें क्या करता कि देख लेंगे, ऐसे बोलते हैं हम लोग, ऐसे कूदा, ये सलफ का तरीक़ा नहीं है, हाँ इंशाअल्लाह इसके बारे में हम अगले दर्स में सुनते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।